बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वेट मैजिक होम। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी है वेजिटेबल मंचूरियन और चाइनीज़ राइस की। तो देख सकते हैं आप, देख तो कुछ नहीं सकते हैं क्योंकि अभी मैंने कुछ दिखाया ही नहीं। तो पता है आज क्या हुआ? आज मैंने जब आज बनाया था मसल चावल। जब मसल चावल बनाए तो मैंने चावल जो थे वो ज़्यादा बॉयल किए। जैसे कि मैं आपको हर दफ़ा बताती हूँ कि जो मेरी मदर है वो गोश्त और ये ऐसी चीज़ें नहीं खाती हैं, तो फिर मैं ऐसी चीज़ें ज़रा कम बनाती हूँ। तो मैंने सोचा क्यों ना अपने लिए थोड़ी सी झटपट में ये चाइनीज़ की जो है रेसिपी जो है वो ट्राई की जाए। तो 3 चीज़ों की ये वेजिटेबल्स जो है वो कटिंग हो रही हैं। देख सकते हैं बहुत तेज़ी से मेरे हाथ चल रहे हैं। टाइम नहीं था मेरे पास क्योंकि 7:15 थे और 7:45 तक मुझे अपना काम ख़त्म करना था। तो ये जो लहसुन पहले मैंने चॉप किया है और ये जो गाजर है, जो ये जितनी, और शिमला मिर्च ये मैंने ब्रीक कटिंग करके एक साइड पे की है। ये मुझे राइस में शामिल करनी है। जो मोटी कटिंग है ज़रा वो मुझे मंचूरियन के अंदर शामिल करनी है। और ये जो मैं इनको ब्रीक ब्रीक कद्दूकस कर रही हूँ, तो ये जो है जनाब चाइनीज़ जो मैंने मंचूरियन रेडी करनी है उसके ये बॉल्स मुझे रेडी करने हैं। इसमें मैंने लहसुन शामिल करना है, अदरक शामिल करना है, प्याज शामिल किया है, गाजर शामिल किया है और कैप्सिकम मतलब शिमला मिर्च शामिल किया है। आपके पास जो भी वेजिटेबल दस्तियाब है शामिल कर सकते हैं। ये मेरे पास मैदा है, कॉर्नफ्लोर है, ये 3 चम्मच है मेरे पास मैदा, 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर, और ये जो मैंने बॉल रेडी करने हैं ये उसमें शामिल होगा। तो चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। और ये मैंने जनाब जो ब्रीक कटिंग जो वेजिटेबल्स की थी वो मैंने शामिल कर दिया एक बॉल में, और इसमें मैंने ऐड करनी है काली मिर्च और नमक और कॉर्नफ्लोर और मैदा जो है उसको मैंने ऐड करना है और इसको मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। ये बॉल में थोड़ा सा बच गया था, इसको भी मैंने इसमें ऐड कर लिया है। तो मैं जैसे बता रही थी कि मेरा बहुत दिल कर रहा था कि मुझे चाइनीज़ राइस खाने हैं, मंचूरियन खानी है, और एक तो मेरे पास टाइम नहीं था कि मैं चिकन को जो मेल्ट करती और उसकी बोटियाँ फ्राई करती। तो सोचा क्यों ना वो लोग जो चिकन नहीं खाते हैं, तो जो मीट नहीं खाते हैं उनके लिए भी ये रेसिपी हो जाएगी। जैसे मेरी मदर नहीं खाते हैं तो उनके लिए भी हो जाएगी। तो मैंने ये मंचूरियन जो रेडी की थी वो वेजिटेबल की रेडी की। तो ये देख सकते हैं, इसको अच्छी तरह से मिक्स मैंने स्पून के साथ कर लिया। बेसिक तो मैं ज़्यादातर हाथ यूज़ करती हूँ कि उसके साथ जल्दी और अच्छी तरह से मिक्सिंग हो जाती है। तो दूसरा आपने काम आज नोट किया होगा कि मैंने कैमरा जो है ना वो हाथ की बजाय ऊपर मैंने स्टैंड पे खड़ा किया था। तो फिर भी बन गई मेरी जो है वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। तो घी जो है वो गर्म हो गया था और ये देख सकते हैं मैंने जो इसके थोड़े थोड़े से बॉल बनाकर मैंने इसके अंदर डाल दिया। आप इसको पकौड़ों की फार्म में भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसका बॉल्स की फार्म में किया है। साथ ही हम दूसरा काम भी अपना कर लेते हैं। मैंने अंडा बीट किया है, 2 अंडे बीट किए थे मैंने, और उनको मैंने फ्राई कर लिया है, कटिंग कर लिए छोटे छोटे पीसेस के। मैंने बहुत छोटे पीस तो नहीं किए थे कि वो नज़र नहीं आते हैं। साथ ही मैंने इसमें वेजिटेबल शामिल करके इसका चम्मच चलाया। बस इतना सा काम इसका। चावल बॉयल हों तो बिल्कुल भी इसका कोई काम नहीं है। और चावल जैसे मैंने आपको बताया था कि मैंने बॉयल कर लिए हुए थे, तो ये ठंडे चावल जो है मैंने इसमें शामिल किए हैं बिल्कुल। और देख सकते हैं माशाल्लाह से कितना अच्छा इसका कलर है। ये मैंने इसमें सोया सॉस शामिल करा है और काली मिर्च ऐड करूँगी इसमें, नमक क्योंकि राइस के अंदर ऑलरेडी है और सोया सॉस में भी होता है। तो जब भी मैं चाइनीज़ जिसमें स्पेशली मैंने सोया सॉस ऐड करती हूँ या चिली सॉस ऐड करती हूँ, तो मैं बार बार कहती हूँ कि उसमें नमक शामिल मत करें, टेस्ट करके बाद में शामिल कर लें। तो ये देखें माशाल्लाह से हमारे जो वेजिटेबल बॉल हैं इनका कलर चेक करें, टेक्सचर चेक करें माशाल्लाह से, और खुशबू तो आउट क्लास किस्म की आ रही है। बहुत ही यम्मी से ये बने थे। और ये जो बॉल्स थे ना, ये मेरी मंचूरियन में जाने से पहले ही खाए गए थे। अभी आप जब मंचूरियन में दिखाऊंगी आपको तो देखिएगा उसमें थोड़े से बॉल्स हैं क्योंकि वो खाए गए। तो ये जनाब एक पैन में मैंने फिर से ऑयल लिया है, और ये जो ऑयल है मैंने जो पैन जो है ये जो कढ़ाई है हमारी अच्छी तरह से गर्म करके मैंने इसमें घी जब वो जो ऑयल था 2 चम्मच शामिल किया था। तो इसमें मैंने शामिल कर दिया जनाब लहसुन और सब्ज़ मिर्चें। सब्ज़ मिर्चें मैंने 3 कटिंग की थी। आप टू टेस्ट है कि आपके पास क्वांटिटी कितनी है। हर दफ़ा मैं कहती हूँ स्पाइस टू टेस्ट। आप तीखा खाते हैं तीखा रख लें, आप हल्का खाते हैं तो उसको हल्का रहने दें। तो सिर्फ 10 से 15 सेकंड मैंने इसका चम्मच चलाया था, और मैंने ये जो मोटी कटिंग में वेजिटेबल थी प्याज और शिमला मिर्च वो मैंने इसमें शामिल करके चम्मच फ्राई किया है। थोड़ा सा मैंने इसमें सोया सॉस शामिल किया है, थोड़ी सी मैंने 1 चम्मच मैंने चिली सॉस शामिल किया क्योंकि मुझे थोड़ा सा स्पाइसी चाहिए था, और ये मैंने केचप इसके अंदर शामिल कर लिया है।
और मैंने 1 चम्मच भर के इसमें शामिल की थी शुगर, चीनी जो है। तो जनाब ये देख सकते हैं ये चीनी भी ऐड हो गई है। इसको मैंने 1 चम्मच चलाया और 3 गिलास मैंने इसमें पानी शामिल किया। 3 गिलास पानी शामिल करने के बाद मैंने एक बाउल में जो है 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर जो थे उसको मिक्स कर लिया था और उसको इसके अंदर शामिल कर लिया था। और आप इसको क्या इसके बीच में मैंने एक और चीज़ भी शामिल की। मैंने इसमें चिकन पाउडर शामिल किया था, थोड़ा सा टेस्ट जो हमारा चेंज हो जाए। अगर आपके पास क्यूब्स हैं चिकन के, आप वो शामिल कर सकते हैं। लेकिन नमक, फिर मैं कहूँगी नमक प्लीज़ टेस्ट करके आप शामिल कीजिएगा। आप देख सकते हैं कि मैंने इसमें अभी तक नमक ऐड नहीं किया। और ये देखें जनाब, जो मैंने बॉल थे, आपने देखा होगा कि ये बिल्कुल थोड़े से 6-7 रह गए थे, जबकि बनाए मैंने ज़्यादा थे क्योंकि ये खाए गए बहुत टेस्टी बने थे। तो ये चम्मच हम इसमें चलाते जाएंगे और ये देख सकते हैं हमारी मज़ेदार सी जो मंचूरियन है, वेजिटेबल मंचूरियन, वो रेडी हो चुकी है। तो अब हम इसको डिश आउट कर लेते हैं। डिश आउट करने का भी टाइम मुझे कम मिला। आपने अक्सर देखा होगा, बहुत दफ़ा मैं अपनी रेसिपीज़ में बोलती हूँ कि मैं रेसिपीज़ बना रही होती हूँ, अभी मैं डिश आउट भी नहीं कर पा रही होती और वो खाई जा चुकी होती है और फिर मुझे समझ नहीं आ रहा होता कि मैं उसकी पिक्स कैसे लूँ, मैं उसका वीडियो कैसे बनाऊँ। तो ये देन आप देख सकते हैं इस वक्त ये अपना प्रॉपर कलर शो नहीं कर रहा, लेकिन माशाल्लाह से बहुत ही अच्छा इसका कलर था। इसका टेस्ट भी माशाल्लाह से बहुत अच्छा इसका। तो हमारी इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और हमें अपनी फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। चेक कर ले, गिन सकते हैं, देखें कितने बॉल्स हैं, सिर्फ 2 4 6 बॉल मेरे बीच में रह के सारे इन्होंने खा लिए। तो लेकिन खाने के लिए बने थे, लेकिन मेरे राइस के हिसाब से कम हो गए थे। तो जनाब मम्मी ने भी ये बहुत शौक़ से खाया, बहुत मज़े के ये बने थे, भाई को भी सबको बहुत पसंद आए। तो आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, हमें अपनी फीडबैक दीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। जल्द ही मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।